अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और आपके बर्ड्स भी ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपको 2 पेयर का सेटअप बनाने का तरीका बताऊंगा कि 2 बजरी के पेयर किस तरह रखे जा सकते हैं। ये है जी एक केज, इसमें मैंने ये दरमियान में जाली लगाई है। ये एक मटकी लगी हुई है, ये दूसरी मटकी है। ये जी दाने का बर्तन है, ये पानी की बोतल है, इसका भी ये दाने का बर्तन, पानी की बोतल, कैल्शियम ब्लॉक दोनों में पड़े हुए हैं जी। ये 2 पेयर के लिए बेहतरीन सेटअप है। नीचे ट्रे लगी हुई है सफाई के लिए। बाज़ लोग केज बड़े ले लेते हैं, फिर कहते हैं जी उसमें 2 पेयर रखने थे, केज बड़ा आ गया है। तो इस बात का कोई इशू नहीं है। अगर दरवाज़े की जगह है, ये देखें इसके दरवाज़े की जगह बनाई हुई, ये देखें ये जाली है जी दरमियान में इसके, यहाँ से ये बड़ा है दरवाज़ा, इससे कोई इशू नहीं होता। ये बड़ी बेहतरीन खुली जगह है। ये 1.5 फीट इस तरह चौड़ाई में है और इस तरह लंबाई में है फुट। इस तरह ये दोनों का बराबर मैंने रखा है और ऊंचाई जो है इसकी तकरीबन 2 फुट है। ये 2 पेयर का बहुत ज़बरदस्त सेटअप है जी। जिस दोस्त ने 2 पेयर रखने हो, केज उसके पास ऐसा हो, उसके लिए कोई इशू नहीं होना चाहिए। दरमियान में जाली लगा दे, उस हिसाब से काट के दाने पानी के लिए भी सेटअप लगा दे। ये पानी की बोतल बहुत ज़बरदस्त रहती है, ये आपको मैंने चेक करवाना था। ये बाहर निकल आई, ये लगाने का तरीका है इसका। पीछे से थोड़ा सा पुश करेंगे, ये लग गई, बल्कि यहाँ से आपको नजर आएगा। इसमें इजी पानी शानी पी लेते हैं, ज़ाया नहीं करते, ना इतना गंद होता है इसमें। दाने का मैं आपको बता रहा था उस दिन एक वीडियो में, ये तार लगाई हुई है दाने के उसमें बर्तन में, आपको निकाल के भी दिखाते हैं। इससे दाना ज़ाया नहीं होता आपका। बर्ड जो है वो इजी दाना भी खा लेते हैं और ज़ाया भी नहीं करते। बजरी में ये बहुत बुरी बात है कि दाना वो बहुत ज़ाया करते हैं। सेपरेट केज में तो बहुत ज़ाया करते हैं, कॉलोनी में इतना ज़ाया नहीं करते। उसमें बड़ा बर्तन होता है, उसमें ज़ाया करने का मसला नहीं होता। जो ज़ाया होता है वो नीचे से खा लेते हैं। इसके होता है ट्रे नीचे, ये देखा है इसमें गैप कितना है, इस वजह से फिर नीचे से खा नहीं सकते। तो मटकी का पिछली वीडियो में आपको बताया था, सिल्वर की तार से बांधनी है। ये देखेंगे ये लगी हुई सिल्वर की तार से, ये पीछे कुंडे इसके बने हुए। दूसरी भी आपको चेक करवाते हैं, इसका भी ये पीछे से कुंडा बना हुआ है, बाहर निकली हुई है। तो ये मटकी थोड़ी बड़ी है और ये मटकी थोड़ी छोटी है। ये फिशर की मटकी है और ये बजरी की। तो इंशाल्लाह दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक पे आपसे बात करेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।